श्री राजन गोहेन। माननीय अध्यक्ष महोदय, ये जिस विषय पे जो बाढ़ और सूखा का ऊपर जो चर्चा हो रहे, तो अपना असम का बारे में मैं बताना चाहूँगा। जैसे असम में जो नदी काफ़ी नदियाँ हैं, लेकिन एक नदी वो नदी नहीं, नद है। देश भर में एक ही नद है, वो उसका जिसको ब्रह्मपुत्र बोला जाता है। हम लोगों ने जैसे गंगा मैया को जिस तरह से हम देखते थे, जैसे शिव जी का जटा से निकल रहा है, इसीलिए गंगा मैया को हम लोग बहुत प्रेम और भक्ति से देखता हूँ। तो ठीक इसी तरह ब्रह्मा का पुत्र है ब्रह्मपुत्र। तो उस हिसाब से हम लोग ब्रह्मपुत्र को आज तक देखा नहीं, जिसके कारण से ब्रह्मपुत्र ने इस तरह से भयंकर रूप धारण करा। जिस नदी ने जहां पे 4-5 किलोमीटर उसका विड्थ होना चाहिए, उस नदी आज जगह जगह पे 20 किलोमीटर 25 किलोमीटर उसका विड्थ हो गया। और जिस नदी से कम 20-25 चैनल बहते हैं, तो इस हिसाब से हर साल लाखों हजारों लोगों बेघर और लैंडलेस हो जाते हैं। तो इसको रोकने के लिए आज तक हमारे सरकार ने किसी तरह का कदम उठाया नहीं। तो इसीलिए मुझे कहना है, फ्लड तो एक पेरिनेरल प्रॉब्लम है असम का, कोई बात नहीं, महीना भर तक कोई लोग सफ़र कर लेते हैं। लेकिन ये जो घर बारी जब चले जाते हैं एक परिवार का, तो उस एक फैमिली के लिए बहुत दुखद का बात होता है। और आज अब देखिए, अब काजीरंगा जैसे नेशनल पार्क काजीरंगा, उसका 40 और 60,000 हेक्टेयर आज लैंड इरोजन में चला गया, जिसके कारण आज वाइल्ड लाइफ को हैबिटेट एरिया बहुत कम होते जा रहा है। तो उस हिसाब से हमारे सारे असम में इतना बड़ा इरोजन हो रहा है हर साल, इसको रुकना चाहिए। क्योंकि हम ये नहीं रुक पाएंगे ऐसा तो बात नहीं है, क्योंकि आप अगर देखें तो ब्रह्मपुत्र का बीच पे एक मंदिर है उसका, जिसका नाम उमानंद है। तो वो मंदिर आज हजारों सालों से कुछ नहीं हुआ, 1 इंच जमीन भी उसका इधर उधर नहीं हुआ, वहाँ खड़ा है। तो हम क्यों इसको नहीं, ये इरोजन को नहीं रोक पा रहे हैं? तो इसीलिए मेरा सरकार से मांग है, ये जो जितना छोटे छोटे चैनल में बात रहे, जो उसको ये चैनल को डाइवर्ट करके एक मेन चैनल बनाना चाहिए, जिससे हम लोगों को काफ़ी ज़मीन रिक्लेमेशन भी हो जाएंगे और हमारे वाटरवेज के लिए भी हम लोग उसको व्यवहार कर सकते हैं। पहले भी वहाँ से पहले काफ़ी ऐसे जहाज चलते थे, आजकल तो कुछ होते नहीं है। तो इसीलिए ये जो विषय है असम का, जो इरोजन प्रॉब्लम है, तो ऐसे माजुली का ऊपर तो कुछ हो रहा है, बाकी इलाका में कहीं पे नहीं हो रहा है। तो हम लोग देखें तो जो जहाँ पे ब्रिज है, वहाँ पे नदी 3-4-5 किलोमीटर में वो रहते हैं, लेकिन ब्रिज का बाद जो भी एरिया होता है उसमें 20 किलोमीटर 25 किलोमीटर इतना चौड़ाई हो जाते हैं। तो इसको रोकना बहुत जरूरी है। इसीलिए मैं सरकार से मांग करूंगा, जो ब्रह्मपुत्र को थोड़ा प्रेम और गंभीरता से लेके इस बेटा को संभालना चाहिए, नहीं तो और बहुत हंगामा करेगा, जो सारे असम का लोगों के लिए बहुत बड़ा खतरा हो सकता है। धन्यवाद।